हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा करता हूँ कि आप सभी दोस्त अच्छे होंगे। और राजू वर्मा इस यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा वीडियो है 18 इंच सबवूफर पर। ये स्पीकर सभी ख़राब हो चुके थे। इसको पूरा बनाना पड़ा मेरे को। इसका पर्दा वगैरह, कॉइल वगैरह पूरा चेंज करना पड़ा। ये 650 वाट का स्पीकर है। बेस सबवूफर, लोकल कंपनी है लेकिन अच्छी है। इसमें मैंने कॉइल चेंज किया हुआ है। और दोस्तों, मेरा इस वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।